जब कम भर्ती आती है तो हमें से ज़्यादातर बच्चा डिमोटिवेट फील हो जाता है अपने आप को। उसे लगता है कि यार इतनी कम भर्ती आई है, क्या मैं सिलेक्शन ले पाऊंगा या नहीं ले पाऊंगा। तो जैसा कि मैंने इस वीडियो का थंबनेल लगाया है कि अगर कम भर्ती है तो हम सिलेक्शन कैसे ले सकते हैं, अगर हमने सही तरीके से स्मार्ट अप्रोच के साथ तैयारी करी है तो मुझे नहीं लगता कि मुझे सिलेक्शन से कोई रोक सकता है। एमडी क्लासेस की शुरुआत ही बच्चों 2019 में जब एनटीपीसी का फॉर्म आया था तभी से हुई थी। तो चाहे आप एनटीपीसी 2019 के रिजल्ट उठा के देखें और चाहे आप एनटीपीसी पिछले साल का ग्रेजुएट लेवल का सीबीटी उनका रिजल्ट निकाल के देखें, पिछले साल के तो रिजल्ट सिर्फ एमडी क्लासेस के यहाँ टका देखने को मिलेंगे। और बच्चा इसलिए भी इतना विश्वास करता है क्योंकि कहीं ना कहीं एक प्रॉपर रणनीति के साथ एक सफल टीम जब बच्चों को पढ़ाती है और उस रणनीति के साथ बच्चा काम करता चलता है तो उसका सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता।